सभी भाइयों को प्रणाम। ये हुंडई का औरा कार है। इसमें इंजन चकलाइट आ रही थी और इसमें 3 नंबर मिसफायर सिलेंडर का डीटीसी कोड आ रहा था। इसमें सीएनजी पे जो 3 नंबर मिसफायर इमिशन रिलेवेंट है वो सीएनजी पे काउंट नहीं बढ़ रहा था, 90 पे टिका है। और जैसे ही इसे पेट्रोल पे कन्वर्ट कर रहे हैं तो देखो अब इसे सीएनजी से पेट्रोल पे कन्वर्ट कर दिए तो ये काउंट बढ़ना चालू हो गया। इसमें प्रॉब्लम था कि इंजन की चकलाइट आ रही थी और कार जब पेट्रोल में स्टार्ट होता है लेकिन सीएनजी में कन्वर्ट हो जाता है तब इस समय काउंट नहीं बढ़ती है, लेकिन जब इसे पेट्रोल में करो तो इसका काउंट इमिशन रिलेवेंट मिसफायर का काउंट बढ़ रहा था। इसमें इसका इंजेक्टर खोला गया तो इसके इंजेक्टर खोलने पर ये 3 नंबर इंजेक्टर ब्लॉक हो गया था। इसी कारण से 3 नंबर सिलेंडर मिसफायर का डीटीसी कोड आ रहा था। ये सीएनजी पे कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन ये पेट्रोल पे चलने पर 3 नंबर का डीसीटी आ रहा था। फिर इसे 3 नंबर इंजेक्टर बदल दिए, फिर उसके बाद स्कैनर लगाए तो डीटीसी P03 ये ट्रिम होगा। अब इसे इरेज करेंगे। डीटीसी इरेज हो गया। डीटीसी को ये इरेज करेंगे स्कैन कर। अब ये डीटीसी 0 हो गया। अब इसको जो डाटा में चेक कर रहे थे इसका काउंट बढ़ रहा है या घट रहा वो अब चेक करेंगे डीटीसी चेक करने के बाद। इंजन की चकलाइट चली गई। अब देखो इसमें 3 नंबर का जो आ रहा था इमिशन रिलेवेंट मिसफायर वो अब सीएनजी में भी 0 है और पेट्रोल में कन्वर्ट कर दिए तो पेट्रोल में भी काउंट अब नहीं बढ़ रहा है। इसमें प्रॉब्लम था इंजेक्टर, पेट्रोल गाड़ी में जो इंजेक्टर लगा था उसी की वजह से ये इसमें इंजन की चकलाइट आ रही थी। इस औरा कार में 3 नंबर मिसफायर सिलेंडर आ रहा था, जिसमें इसमें मेन प्रॉब्लम था कि इंजेक्टर जो 3 नंबर का था पूरा जाली से कचरा से भर गया था, जिसकी वजह से प्रॉपर फ्यूल नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से 3 नंबर का ये मिसफायर सिलेंडर आ रहा था। और 3 नंबर जब इंजेक्टर बदल दिए तब ये पेट्रोल पे जो काउंट बढ़ रहा था ये पेट्रोल पे काउंट अब नहीं बढ़ रहा। जैसा आप इस वीडियो में देखे हैं शुरू में काउंट बढ़ रहा था पेट्रोल पे करने पर, सीएनजी पे करने पर काउंट नहीं बढ़ रहा था।